अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक होंगे? आज मैंने सोचा कि आपके साथ एक बहुत ही मुफ़ीद खांसी का ये नुस्ख़ा जो है शेयर करूं, जो कि सर्दियों में अक्सर खांसी लग जाती है, उसके लिए बहुत ही करामद है। चलिए, इसके लिए आपने सबसे पहले अंडे की सफ़ेदी और ज़र्दी को अलग कर लेना है। हमें इसमें सिर्फ ज़र्दी चाहिए, सफ़ेदी नहीं चाहिए। चलिए, एक अंडे की ज़र्दी, इसमें 2 चम्मच शहद है, ये डाल लेंगे। थोड़ी सी इसमें हम हल्दी हाफ टी स्पून जितनी समझ लें, ये डालेंगे। थोड़ी सी काली मिर्च डाल लेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये खांसी के लिए बेहतरीन इलाज है, ज़रूर ट्राई करिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।